नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ऑनलाइन फॉर्म अड्डा। तो दोस्तों, आज की खबर है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से जो सूचना चाहिए के फॉर्म निकले थे उसका रिजल्ट घोषित कर दिया है। तो उसकी टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड है उसके बारे में सूचना है। यहाँ पे आप विज्ञप्ति देख सकते हो। तो सूचना प्रौद्योगिकी संचार विभाग के लिए सूचना सहायक के रिक्त पदों पर भर्ती हेतु बोर्ड द्वारा 5 मई को एग्जाम ली गई थी। ठीक है, जिसका परिणाम है वो 12/9 को घोषित किया गया था, जिसमें कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर द्वारा 5/10/2018 शुक्रवार को टंकण गति परीक्षा का आयोजन जयपुर शहर में निर्धारित किए गए परीक्षा केंद्र पर किया जाएगा। प्रोविजनल प्रवेश पत्र है वो विभाग की वेबसाइट www.rsmssbrajasthan.gov.in से दिनांक 28/9/2018 से यथाशीघ्र डाउनलोड कर लें। बोर्ड द्वारा परीक्षार्थी को अलग से प्रवेश पत्र जारी नहीं किए जाएंगे। तो दोस्तों, इसकी साइट है, मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ कहाँ से निकालने हैं। दो तरीके से आप एडमिट कार्ड निकाल सकते हो। एक तो अपनी SSO ID लॉगिन करके और रिक्रूटमेंट पोर्टल पे जाके अपना एडमिट कार्ड निकाल लेना है, और एक आपको मैं दिखा देता हूँ कैसे करना है। ये देखिए दोस्तों, ये है साइट है ऑनलाइन रिक्रूटमेंट पोर्टल RSMSSB। आप या तो लॉगिन कर लेना, ठीक है, SSO ID के द्वारा लॉगिन कर लेना। अगर आप लॉगिन नहीं करना चाहते हो तो यहाँ पे गेट एडमिट कार्ड है, इस पे आपको क्लिक करना है। पोस्ट है 1302 पोस्ट है, ठीक है, 3 गुना कैंडिडेटों को पास किया है। गेट एडमिट कार्ड पे यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए ये प्री एग्जाम रहने देना है और अप्लीकेशन नंबर डालना है आपको यहाँ पे, और अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, और ये कैप्च कोड है वो इस कॉलम में डालकर आपको गेट एडमिट कार्ड पे क्लिक कर देना है। अपना एडमिट कार्ड निकल आएगा। एक तरीका तो ये है, ठीक है, डायरेक्ट निकालने का। और एक तरीका है आप SSO ID अपनी लॉगिन करना है और उससे अपनी जहाँ फॉर्म भरा था उसके आगे एडमिट कार्ड का ऑप्शन आएगा, वहाँ से एडमिट कार्ड निकाल सकते हो। इस साइट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और SSO ID कहाँ से लॉगिन करना है उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद जय भारत।